कैसे इसको लेना होता है, क्या डोज होती है और कब इसको नहीं लेना होता है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, लास्ट तक देखेंगे तो आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी। चलिए गाइस, मैं देरी के शुरू करते हैं वीडियो। गाइस, आज जो हम बात कर रहे हैं हनी टच सिरप के बारे में बात कर रहे हैं। इसको डाबर इंडिया कंपनी बनाती है। 105 रुपये का सिरप आता है। 100 ml का एक सिरप होता है, यानी एक सिरप की जो कीमत होती है 105 रुपये होती है। और इस सिरप के साथ में एक सैचेट भी मिलता है जिसको गर्म पानी में डालकर पिया जाता है, जिससे कि उसमें खांसी में आराम करेगा वो, और आपके गले में इरिटेशन वगैरह होगी तो उसको वो ठीक करेगा। अब इससे कंपोजिशन की बात करें, इसके अंदर क्या क्या पड़ा होता है, तो इसके अंदर हनी पड़ा होता है। हनी क्या करता है, जो खांसी वगैरह होती है उसको आराम देता है, गले में एलर्जी वगैरह होती है उसको ठीक करता है।